का चल रहा है ये सब? हाँ, काम धंधा छोड़ के सब तोताबाजी में लगे हुए। ये तोता यहाँ क्या कर रहा है? भेजिए इसको वापस। थाना में बहुत बहुत दुर्लभ जीव जंतु हैं और नहीं चाहते हमारे थाने में, समझे? चिड़ियाघर नहीं बनाना है हमें थाने को। भेजिए इसको वापस। ये तोता कहीं नहीं जाएगा। पर मैडम सर, ये करिश्मा सिंह, दैट्स एन ऑर्डर। ये तोता कहीं नहीं जाएगा। जी मैडम सर, ये तोता यहीं रहेगा। तुम आओ अंदर, तुमको बताते हैं। नहीं, हमने तो अपना मुंह तक नहीं खोला। आप तो जानती है ना हम कितने भोले भाले, हमारी कहाँ इतनी हिम्मत होती है। तो कौन बोला?